अपन अभी शरीफ हुआ है, नहीं तो पहले अपन भी गुंडा था। अबे तो गुंडा था, अपन गुंडा है। मेरे घर वाले ना मेरा शुक्र अदा करना चाहिए वा। ना मैं घर लेट होना, ना मैं नशा करदा, ना मेरे बुरे दोस्त दा, फिर भी कहंदे ना फरमान आ, क्योंकि मैं टिंडे नहीं खांदा।